टॉपिक है मेरी क्रू लाइफ के बारे में। मैंने कैसे इंटरव्यू दिया, क्या क्या हुआ एंड सो ऑन। So let's start with बहुत लंबा स्टोरी है बहुत लंबा स्टोरी है। क्या हुआ था, दिसंबर का टाइम था, आई थिंक दिसंबर या फिर विंटर का टाइम होगा। सो उस टाइम पे क्या हुआ था, जहाँ पे मैंने इंटरव्यू दिया है वो सिलीगुड़ी। तो वहाँ क्या हुआ था, मैं और मेरी बहन, मैं और मेरी हम तीनों बहनें सो रहे थे। सो मेरा क्रू बनने का मतलब पहला प्लान था ऐसा, मतलब मैं पहले सोचती थी कि मैं ऐसा करूँगी, इंटरव्यू दूंगी, क्योंकि पहले मुझे ऐसा नहीं लगता था कि इतना हार्ड जॉब है। मैं सोचा था ऐसे ही बोलना होता है, सर्व करना होता है, दैट्स इट। रियलिटी चेक से बहुत ज्यादा डिफरेंट था। बट बिसाइड दैट, तो क्या हुआ था कि मेरी छोटी बहन ने मुझे बोला कि तू, मैं सो रही थी उस टाइम पे, तू जाके दे दे इंटरव्यू, एक बार देख ले, देखे क्या होता है क्या नहीं होता है। मैं बोला नहीं, मुझे नहीं देना है, बट शी फोर्स्ड मी। तो ठीक है चलो जाके, फिर मैंने दे दिया। मैंने जाके इंटरव्यू जाके दिया एंड मैं सेलेक्ट हो गई। तो इंटरव्यू में मुझसे ऐसा पूछा था कि व्हाट वाज योर फीलिंग, हाउ यू फीलिंग। सो मैंने ऐसे कैजुअली आंसर दिया कि हाँ सब ठीक था बोल के। देन उसके बाद आई गॉट सेलेक्टेड, मैं सेलेक्ट हो गई। उसके बाद ट्रस्ट में उस टाइम पे मुझे ऐसा लग रहा था कि नहीं, मैं अभी सेलेक्ट हो गई हूँ, मैं शायद बाद में मतलब सेकेंड राउंड में मैं मतलब निकल जाऊंगी, ऐसा कुछ मैं ऐसा सोच रही थी। तो फिर ठीक है, तो फिर उसके बाद अब मैंने दिया सेकेंड राउंड, हमारा गुवाहाटी में था। गुवाहाटी में जाके मैंने दिया। फिर उसके बाद गुवाहाटी में जाके बिकॉज ऑफ माई आई साइट मुझे ऐसा बोला कि मुझे कुछ थोड़ा टाइम लगेगा, ऐसे ऐसे करके फिर मुझे अपना आई चेकअप वगैरह कराना पड़ेगा। सो देन फॉर दैट मुझे वहाँ से सिलेक्ट किया पीएचडी के लिए, बिकॉज मेरा कॉन्फिडेंस लेवल 0 था। तो फिर वहाँ पे हमने 1 मंथ पीएचडी किया, जिसमें से सारा कुछ कंपनी से था, एवरीथिंग वाज लाइक गिवन बाय कंपनी। सो हमने 1 मंथ तक किया, 1 मंथ तक हमने पीएचडी किया। एंड पीएचडी ट्रेनिंग के टाइम में आई वाज लाइक अब मैं निकल जाऊंगी। पता नहीं क्यों मेरे अंदर कुछ सेल्फ कॉन्फिडेंस नाम का जीरो था। सो बट देन वहाँ से भी हो गया। फिर उसके बाद मेरा पासपोर्ट नहीं था, पासपोर्ट बनाया कट टू सीधा 2 मंथ बाद के बाद हमारा ऐसा हुआ कि मेरा पासपोर्ट बन गया था। फिर मैंने अपने एचआर टीम को, हम लोग के जो एचआर टीम है उसमें कॉल किया, उनको बताया मैंने कि ऐसा ऐसा बात है, मेरा पासपोर्ट बन गया है, मुझे बैच कब मिलेगा बोल के। तो मैंने कॉल किया, विद इन लाइक 2-3 वीक्स मुझे बैच मिला एंड इट वाज 453 बैच मिला। एंड इन फैक्ट दैट टाइम ऑल्सो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं नहीं कर पाऊँगी, मैं निकल जाऊँगी कुछ फर्स्ट 2 एग्ज़ाम्स के बाद ही निकल जाऊँगी। एंड देन फिर ऐसे कुछ एग्ज़ाम्स, ट्रेनिंग वगैरह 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 ऐसा हुआ। एंड देयर वाज लाइक टाइम ब्रेक, लाइक ups and downs, breakdowns एंड बहुत कुछ हुआ था। मुझे काफ़ी टाइम ऐसा भी लगा था कि मैं नहीं कर सकती हूँ, पर नहीं करते ऑलमोस्ट अभी मेरा फ्लाइंग करते ऑलमोस्ट 2 years होने वाला है। एंड उस अप्स एंड डाउन्स में फैमिली का सपोर्ट था मेरे पास, एंड फ्रेंड्स का सपोर्ट था। मेरी उस ट्रेनिंग टाइम में मुझे
बहुत अच्छी दोस्त मिली, स्तुति। शी इज़ लाइक वंडरफुल पर्सन। एंड ऐसा नहीं कि सिर्फ वही है, सिर्फ वही थी, और भी काफ़ी लोग थे, पर जो लाइक इवन दो मैं उससे एज में आई थिंक 1 साल शायद ज़्यादा होंगी, बट द वे शी जिस तरीके से मुझे डांटती थी, मुझे पढ़ाती थी या मुझे बोलती थी, लाइक मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ वो। एंड देयर वाज लाइक वन पॉइंट कि मुझसे बिल्कुल नहीं हो पाया था, एंड आई वाज लाइक मुझसे नहीं होगा यार, मुझसे नहीं होगा। मैं वॉशरूम में बहुत रो रही थी उस टाइम पे। स्तुति केम, एंड स्तुति, श्रीनितिका, एंड फिर उसके बाद जया, ये सब आके इन्होंने मुझे बोला कि नहीं, हो जाएगा हो जाएगा। मतलब अभी मतलब उस टाइम पे ऐसा था कि मुझसे नहीं हो रहा था वो, बिकॉज मैं ये नहीं बोल सकती कि मतलब कि मैं बहुत ज़्यादा क्या बोलते पढ़ाई में बहुत अच्छी थी या ऐसा नहीं था। उस पता नहीं क्या हो गया था उसमें, आई थिंक मैं घर को बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी, जिसके कारण से ऐसा हो गया था। एंड या ऑल दिस थिंग हैपेंड। फिर उसके बाद हमारा बैच, वी मेड इट, हमने किया, मैंने कर दिखाया। मैं पास आउट हो गई। एंड या ये मेरा ट्रेनिंग का पूरा टाइम था। अगर किसी को जानना हो तो यू कैन आस्क मी कमेंट सेक्शन में। यू कैन आस्क मी अबाउट इंटरव्यू राउंड्स वगैरह वगैरह वगैरह, इफ़ यू वांट टू नो। एंड या एंड उस टाइम आई थिंक मैं इतना ही बोलूँगी कि मेरी ट्रेनिंग जर्नी और फ्लाइंग जर्नी में बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स आया है। एंड पीपल हु आर लाइक थिंकिंग कि who want to pursue as a crew, so you have to be like mentally prepared. मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कोई हर जॉब, मतलब ये जॉब हार्ड है बाकी सारे जॉब इजी है, नहीं। मतलब हर जॉब हार्ड होता है, बट देन द क्रू लाइफ इज समथिंग दैट तुमको 3 months 2 months का टाइम मिलेगा, और उस 3 months 2 month में लाइक you'll get 7 days और like 5 days। उस 5 days 7 days में तुमको सारा पढ़ना पड़ेगा, और उस 8th day में तुम्हारा एग्जाम होगा, एंड वो भी वाइवा प्लस रिटन। तो तुमको सब पूरा लेना, मतलब पूरा पढ़ना पड़ेगा दिमाग। एंड एक पॉइंट आएगा जब ऐसा लगेगा कि क्या पढ़ रही हूँ मैं, क्या कर रही हूँ, क्यों कर रही हूँ मैं ये। एंड फॉर दैट बेस्ट ऑफ लक। एंड मैं अपने फैमिली और फ्रेंड्स को बस थैंक यू सो मच ही बोलूँगी, क्या बोलूँ मैं। एंड हाँ, ये वीडियो बनाने का आइडिया एक्चुअली क्या हुआ था, ये आइडिया बनाने का मेरा कोई प्लान नहीं था, मतलब इस वीडियो बनाने का मेरा कोई प्लान नहीं था। मेरी सिस्टर्स मुझे बोल रही थी कि तूने यूट्यूब चैनल तो बना दिया, वीडियो अपलोड नहीं कर रही है। तो मैंने सोचा यार मैं क्या डालूँ इसमें, क्या डालूँ। ना मेरी लाइफ इतनी हैपनिंग है, ना कुछ, ना मैं फ्लाई कर रही हूँ अभी कि मैं मतलब ब्लॉगिंग कर सकूँ कि हाँ मैं जा रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ वो कर रही हूँ, ऐसा कुछ हो भी नहीं रहा है। तो क्या हुआ था, फेसबुक में मेरे किसी फेसबुक फ्रेंड ने मुझे ऐसा बोला कि व्हाई नॉट यू टॉक अबाउट योर क्रू लाइफ। तो मैंने कहा चलो भाई बना लेते हैं, अभी मुझे नींद भी नहीं आ रहा था, चलो भी बना लेते हैं। और कौन सा एकदम मुझे अभी लाइक मैं
इतनी बड़ी यूट्यूबर तो होने की मुझे इतना हाईटेक टाइम लगेगा वीडियो वगैरह क्या बोलते हैं उसको एडिट वगैरह करने में। तो मैंने रिकॉर्ड मतलब बस ऐसे बना लिया मैंने सोचा कि ऐसे करके बात भी हो जाएगी काफ़ी लोगों से। तो हाँ, और बस इतना ही है आज के लिए। बाय बाय एंड सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर।